बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज रात से हफ्ता 29 जून और आने वाले मज़ीद 6 से 7 रोज़ के दौरान जुलाई के पहले हफ्ते में मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा और कौन कौन से इलाकों में मानसून की तूफ़ानी और मूसलाधार बारिशों का इम्कान है, बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हूँ। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक भी कर दें, बहुत शुक्रिया। ताज़ा तरीन मौसमी सूरत के मुताबिक मुल्क के मुख्तलिफ बालाई, शुमाली, मशरकी और ख़ास तौर पर सूबा सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में तूफ़ानी मानसून बारिशों के सिलसिले वक्फे से जारी हैं, जबकि महकमा मौसमियात के मुताबिक आज रात से हफ्ता 29 जून और आने वाले मज़ीद 24 से 48 घंटों के दौरान भी 30 जून और 1 जुलाई के रोज़ कश्मीर के बल्तिस्तान, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, शुमाल मशरकी जनूबी बलोचिस्तान के कुछ अजला में, खिता पठवार समेत बालाई शुमाल मशरकी पंजाब के बहुत सारे इलाकों में और जनूबी पंजाब के कुछ अजला में और ख़ास तौर पर कराची समेत सूबा सिंध के ज़्यादातर जनूब मशरकी और वस्ती इलाकों में तूफ़ानी मूसलाधार मानसून बारिशों का इम्कान। किसान शहरी नोट फरमा लें कि इस वक्त सूबा पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इलाके शदीद हब्स और गर्मी की लपेट में हैं। इन इलाकों में हब्स और गर्मी का ये सिलसिला आज से 1 जुलाई तक जारी रहेगा और सिर्फ कहीं कहीं बारिश का इम्कान मौजूद, खुसूसन लाहौर, बरी रावलपिंडी, इस्लामाबाद समेत शुमाल मशरकी पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिशें मतवक्के। ताहम 2-3 जुलाई से 10 जुलाई के दौरान कश्मीर के बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान समेत पाकिस्तान के 95% से ज़ायद इलाकों में मानसून की शदीद मूसलाधार बारिशों का इम्कान। बाज़ इलाकों में सैलाबी सूरत-ए-हाल का ख़तरा भी है, जिसकी वजह से मुल्क भर का मौसम इंतहाई ठंडा होने के इम्कानात हैं। तमाम सूबों, इलाकों और शहरों के मौसम पर तफसीली बात की जाए तो आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान कराची, हैदराबाद, बदीन, ठट्ठा, कैटी बंदर्स, जावल, डिपलो, थरपारकर, नगर पारकर, मिठी, इस्लामकोट, उमरकोट, मीरपुर खास, सांगड़, नवाबशाह, टंडो आदम, टंडो अलाया, टंडो जाम, जाम शोर समेत जनूब मशरकी और वस्ती सिंध के मुख्तलिफ अजला में तूफ़ानी मानसून बारिशों का इम्कान। जबकि इसी दौरान कश्मीर के बल्तिस्तान, बालाई मगरबी खैबर पख्तूनख्वा, लसबेला, बेला, अवारान, डेरा बुगटी, खुजदार, सिब्बी, कोहलू, ज़ोब, बारखान समेत शुमाल मशरकी जनूबी बलोचिस्तान में कहीं कहीं और लाहौर, मरी रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खिता पठवार, अटक, झेलम, चकवाल, नारोवाल, सियालकोट, गुजरांवाला, गुजरात, मंडी भाउद्दीन, हफ्साबाद समेत शुमाल मशरकी पंजाब के मुख्तलिफ अजला में और साहिवाल, फैसलाबाद, सरगोदा, मुल्तान, डीजी खान और बहावलपुर डिवीज़न समेत जनूबी और वस्ती पंजाब के दीगर इलाकों में भी सिर्फ कहीं कहीं गरज चमक, आंधी और बारिश का इम्कान।